अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हाकिम नासिर शाह। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। चाहे बच्चों को है चाहे बड़ों को है, सर्दी के मौसम में खांसी जो है ये बहुत ज़्यादा हो जाती है। बच्चों को भी हो जाती है, बुजुर्गों को हो जाती है। ये सिर्फ बच्चों और बुजुर्गों को नहीं, ये नौजवानों को भी हो जाती है, क्योंकि ठंड का मौसम होता है, सर्दी का मौसम होता है, खुशी का मौसम होता है, जिसकी वजह से जो है गले में खराश पैदा हो जाती है और गले में खराश की वजह से जो है खुश्क खांसी पैदा हो जाती है। अब इसको ख़त्म करने के लिए आपको मैं एक बेहतरीन देसी नुस्खा बताऊंगा। घरेलू नुस्खा है, बना के इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह फौरी तौर पर जो है खांसी ख़त्म हो जाएगी। खुश खांसी है या तर खांसी है। अब खांसी जो है ये सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है बच्चों और बड़ों को। बच्चों और बड़ों को चाहिए एक तो सर्दी से मुहतात रहें, सर्दी से जो है वो बच के रहें। ख़ासतौर पर बच्चे जो है उनको गर्म कपड़े पहनाएं, और जो बुजुर्ग हैं ये भी कुछ चादर वगैरह लाजमी इस्तेमाल करें ताकि उनको सर्दी जो है ये कम से कम लगे। सर्दियों के मौसम में सर्द मौसम और खुश्क मौसम की वजह से जो है गले में खराबी पैदा हो जाती है। गले में खराबी की वजह से फिर खांसी पैदा हो जाती है। तो ये खांसी को फौरी कंट्रोल करेगा। जो नुस्खा मैं आज आपको बताऊंगा, चाहे बच्चे हैं वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नौजवान और बुजुर्ग भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा सर्दी के मौसम में नज़ला जुकाम भी पैदा हो जाता है। नाक से सफ़ेद रंग का जो है पानी, जो रतूबत है ये बहने लग जाती है। बच्चों में भी ये मसला होता है। तो एक बात आपको याद होनी चाहिए कि सर्दियों के मौसम में चाहे गर्मी के मौसम में एक बार नज़ला जुकाम जरूर होगा। गर्मी की वजह से भी होगा और सर्दी की वजह से भी होगा। सर्दी की वजह से जब होगा या गर्मी की वजह से, तो उसमें क्या होगा, उसकी अलामत नाक से सफ़ेद रंग की जो है वो रतूबत बनना शुरू हो जाती है। अब इसकी एक मियाद होती है। नज़ला जुकाम जब भी हो जाता है तो इसकी एक मियाद होती है, और अपनी मियाद से पहले ये कभी ठीक नहीं होता। उसके अलावा इसकी अलामत क्या ज़ाहिर होंगी, एक तो आपके सर में दर्द हो जाएगा, नाक बंद हो जाएगा, कान बंद महसूस होंगे, तबीयत में बेचैनी पैदा हो जाएगी, बुखार पैदा हो जाएगा, गले में खराश पैदा होगी, गले में खराबी पैदा हो जाएगी, और खांसना मुश्किल हो जाता है। बाज़ दफ़ा तो ये होता है कि आवाज़ भी बैठ जाती है और आप सही तरीके से बोल भी नहीं सकते। बाज़ दफ़ा क्या होता है, गले में इन्फेक्शन पैदा हो जाती है, बलगम आने लग जाती है, गले से रेश आने लग जाता है। तो ये सब चीज़ें जो है ये सर्दी की वजह से होती हैं या गर्मी की वजह से। अब ये जो नुस्खा है ये आप सर्दी के मौसम में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह जो बलगम है वो भी ख़त्म हो जाएगी, रेशा आ रहा है या गले में इन्फेक्शन पैदा हो गई है, गले में ख़राबी पैदा हो गई है, इंशाल्लाह वो भी ठीक हो जाएगी। और इसके अलावा अगर आपको नज़ला ज़ुकाम की वजह से सफ़ेद रतूबत जो है वो नाक से पानी बह रहा है, तो ये भी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। उसके अलावा अगर जिस्म में दर्दें हैं या बुखार की अलामत है या सर में दर्द वगैरह हो रहा है, तो उसके लिए भी आप जो है हमारे चैनल का विजिट करेंगे तो आपको नज़ला ज़ुकाम की वीडियोज़ मिल जाएंगी, बुखार की वीडियोज़ मिल जाएंगी, दर्दों की वीडियोज़ जो है ये मिल जाएंगी। उनमें से भी आप कोई नुस्खा बना कर इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से नज़ला ज़ुकाम जो खांसी है ये ठीक हो जाएगी। बुखार की अलामतें हैं तो बुखार भी ठीक हो जाएगा। बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, मगर इससे पहले मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, हमारा चैनल लाइक शेयर जरूर कर दें। हमारे जो नया दोस्त हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें और साथ में बेल आइकन के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। हर वीडियो बर वक्त आप नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएगी। और आपने हमारे चैनल का विजिट भी जरूर करना। अगर आप हमारे चैनल का विजिट करेंगे आपको हमारे चैनल पर हर मार्च की वीडियो मिल जाएगी, बच्चों से लेके बुजुर्गों तक तमाम अफराद की, चाहे जनाना मराज है चाहे मर्दाना मराज है, बच्चों की मराज है, किसी भी किस्म की मर्ज आपको, आप किसी दोस्त अब आप रिश्तेदार को, तो हमारे चैनल का विजिट करेंगे तो आपको हर मर्ज की वीडियो, आपके मतलूबा मर्ज की वीडियो हमारे चैनल पर जरूर मिल जाएगी। तो नाज़रीन नुस्खे की तरफ चलते हैं। नुस्खे के ज़रा नोट कर, आपने क्या करना है, अजवैन देसी आप लेना है चम्मच का चौथा हिस्सा। उसके बाद आपने लौंग लेने हैं 8 अदद। उसके बाद आपने काली मिर्च लेनी है 15 दाने। बड़ी इलायची जो है इसका 1 दाना आपने लेना है। लहसुन का जवा ये आपने 2 अदद लेने हैं, और 1 इंच का टुकड़ा आपने अदरक का लेना है। उसके अलावा 2 इंच का टुकड़ा आपने दालचीनी लेनी है, और हस्बे ज़रूरत आपने शहद लेना है। अब आपने क्या करना है, शहद के अलावा बाकी तमाम चीज़ों को आपने ग्राइंड कर लेना है, कूट लेना है, अच्छी तरह से कूट के आपने इनका पाउडर बना लेना है। अब ये क्या करना है, आपने किसी बर्तन में शहद डालना है, उसके ऊपर आपने ये पाउडर डालना है, और आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये एक माजून बन जाएगी बेहतरीन मुजरब किस्म की और ज़बरदस्त किस्म की नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए माजून आपके पास तैयार हो गई है। अब आपने इसको कैसे इस्तेमाल करना है, बच्चों को आपने चम्मच का 8वां हिस्सा जो है ये चटाना है, और जो बड़े हैं बड़ों को आपने चम्मच का 4था हिस्सा जो है ये चटाना है। चाटेंगे तो इंशाल्लाह थोड़ा थोड़ा करके निकलेंगे, तो गले में जो खराश है, गले में जो इन्फेक्शन पैदा हो गया है या कोई रेशा है या गले की जो खराबी है, इंशाल्लाह वो ख़त्म हो जाए। ये चाटने के बाद आपने पानी इस्तेमाल नहीं करना, मतलब कि पानी के साथ आपने ये इसको चाटना भी नहीं है, निगलना भी नहीं है, और इसके फौरी बाद आपने पानी भी नहीं पीना।
بلکہ جیسا کہ شہد چاٹا جاتا ہے اس طرح آپ نے اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے چاٹ لینا ہے، اور 15-20 منٹ کے بعد آپ چاہیں تو پانی پی سکتے ہیں۔ روزانہ استعمال کریں، صبح و شام استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے گلے میں انفیکشن ہے، ریشہ ہے، بلغم ہے، کھانسی ہے، گلے کی خرابی ہے، جو بھی مسئلہ ہے انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گا، اور نزلہ زکام جو ہے یہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ بہت ہی زبردست نسخہ آپ سے شیئر کیا، بنا کے استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔